डॉक्टर साहब, रात को मेरा बच्चा बहुत शदीद खांसी करता है। सारा दिन ठीक रहता है, लेकिन जैसे ही रात में सोता है तो बहुत शदीद खांसी करता है, पूरी रात खांसी करता है, सो नहीं पाता, बार-बार उठ जाता है। तो ऐसे सूरत में हमने क्या करना है? डियर पेरेंट्स, नॉर्मली जो एलर्जिक कफ और डिहाइड्रेशन की वजह से खांसी होती है, वो इस तरह से हुआ करती है। होता क्या है, जब बच्चे सोए हुए होते हैं या बड़े भी इवन सोए हुए होते हैं, तो नाक पूरी तरह से सर्दी की वजह से जो इंटरनल म्यूकोज़ा है, जो नाक की इंटरनल लेयरिंग है, ठीक है? वो जब सर्द हवा अंदर जाती है, तो हल्की-सी उसमें स्वेलिंग आके नाक बंद हो जाता है। ज़ुकाम हो तो वैसे ही प्रॉपर बंद होता है, अगर ज़ुकाम ना भी हो, तो भी नाक अगर बंद होता है, तो हमारे बच्चे मुँह खोल के साँस ले रहे होते हैं। मुँह खोल के साँस लेने की वजह से गला ड्राई हो जाता है और वो ड्राइनेस जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो गले में इरिटेशन स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से कफ़ होती है। इसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं? इसको सर्दियों में प्रिवेंट कर सकते हैं हम ह्यूमिडिफ़ायर के साथ। आपको आपके इलाके में मेडिकल स्टोर से अच्छे ह्यूमिडिफ़ायर मिल जाएँगे, जिसमें से एक भाप पैदा होती रहती है। अगर वो बेड साइड रख दें, तो खर्राटों का प्रॉब्लम भी बहुत हद तक बड़ों का सॉल्व हो जाता है और बच्चों का भी सॉल्व हो जाता है और ये वाली कफ से भी प्रिवेंट किया जा सकता है। दूसरी बात, सारा दिन अच्छी हाइड्रेशन मेंटेन करें। बच्चे अगर बड़े हैं, 1 साल से बड़े बच्चा, तो उसको पानी पिला के सुलाएँ और पास पानी भी रखें, ताकि अगर कुछ ऐसी कफ स्टार्ट भी हो, तो बच्चे को पानी दे दें, ताकि ये मसला उसका बढ़े ना। और अगर स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हैं, तो उनको ये बात बता दें कि आपको जैसे ही प्रॉब्लम लगे, तो आप पानी माँग लिया करें। ठीक है? और इसके अलावा क्या कर सकते हैं, जो बहुत छोटे बच्चे हैं, 1 महीने के, 2 महीने के बच्चे, 6 महीने तक, 1 साल की उम्र तक के बच्चे, उनका आप नोज़ क्लियर किया करें। सेलिनेज़ या नोर्सिलाइन पी के नाम से नॉर्मल सेलाइन के ड्रॉप्स मिलते हैं, अगर वो बच्चे की नाक में डालें और फिर नाक को बल्ब सकर के साथ साफ कर लें, तो नाक क्लियर हो जाता है, तो बच्चा ईज़िली नाक से साँस ले पाता है, जो साँस लेने का नॉर्मल तरीका है। बच्चे का गला ड्राई नहीं होगा, तो इस तरह की खाँसी काफ़ी चांस है कि नहीं होगी। शुक्रिया।